हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर बलराम और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सूखी खांसी के बारे में। अगर आपको ड्राई स्पास्मोडिक कफ है तो ये मेडिसिन आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। हम बात करने वाले हैं ड्राई स्पास्मोडिक कफ, हूपिंग कफ, जिसे हम कुकर खांसी भी बोलते हैं। और ये खांसी आपको अगर आप सोने जाते हैं बिस्तर पे आप और मध्य रात्रि में यानी कि 11-12 बजे आपको बहुत ज़्यादा खांसी चलती है, आप सोते हैं तो आपकी नींद खुल जाती है और आप बिस्तर पे बैठ जाते हैं। तो अगर आपको ऐसी खांसी चलती है तो ये मेडिसिन आपको बहुत ही इफ़ेक्टिव है। और अगर आप बात करते हैं, पानी पीते हैं या फिर आप बहुत ज़्यादा बोलते हैं तो ऐसे में भी आपको ये बहुत ज़्यादा खांसी चलती है, तो ये सभी इस मेडिसिन के सिम्टम्स हैं। तो हम बात कर रहे हैं ड्रोसेरा 30CH। अगर आपको ऐसी खांसी चल रही है, ड्राई सूखी खांसी चल रही है, तो ड्रोसेरा 30CH पोटेंसी में आप ले सकते हैं। ये दिन में आप 2-3 बार लेंगे, केवल आपको 2-3 बूंद 3 बार लेना है दिन में, तो आपकी जो सूखी खांसी है वो 6-7 दिन में आपकी ठीक हो जाएगी। आई होप वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियोस मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।